न्यूज़ पहुंची अज PSPCL दफ्तर के बाहर, जिथे लंबे समय तो जिहड़े मित्रक आश्रित जिहड़े परिवार ने वो नौकरी की आस च बैठे ने। किसी भी चौंक ते लंघ जाए पंजाब सरकार के बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए हैं, 36,000 नौकरियां फला डिपार्टमेंट के नौकरियां पक्कियां, और रोज़ सवेरे उठ के देखते हैं तो अखबार का एक पूरा पन्ना जिद ते लखा रुपया खर्च होंदा है, उहदे ते सरकारी नौकरियां दे जिहड़े इश्तिहार दिते हुंदे ने, ते सरकार वल्लों दावा किया जाता भी असीं नौकरियां जिहड़ियां घर घर रुजगार पहुँचा रहे हैं, पर पता नहीं ये किहड़े नौजवान ने जिहड़े पिछले 70 दिनों तो इस गेट के मूहरे बैठे ने। और एक नौजवान जिहड़ा पिछले 2 हफ्तों तो करीब जिहड़ा है वह भुख हड़ताल से बैठा है, मरण वरण से बैठा है, तो जिन्हां नूं जो इन्होंने इस बोर्ड के उत्ते बैनर के उत्ते लिखा है भी 2 हफ्ते पहला सिद्धू साहब ने जूस पिया के इन्हों की जी मरण वरत को तोड़िया सी, ते उस तो बाद कोई गलबात नहीं की गई। अज इन्हां लम्मी गलबात करदे आ, जानदे आ इन्हां दा पक्ष की कारण है भी अजिहे लोग जिहड़े एक मित्रक आश्रित जिहड़ी कमेटी बनी हुई है, जिहड़े ड्यूटी दरमान जिहड़े लोग ने ਉਹ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ ਜਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਆਪਤਾ ਆਉਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਸਰਕਾਰੀ ਸਨਮਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਕਿਉਂ ਮਜਬੂਰ ਨੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਚਰਨਜੀਤ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਵੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੋਰਡ ਲਾ ਰਹੀ ਆ ਵੀ 36,000 ਨੌਕਰੀਆਂ, ਅਤੇ ਜੇ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੇ ਪੇਜ ਚੱਕ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਦੇ ਪੇਜ ਸਿਰਫ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਘਰ ਘਰ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਿਹੜਾ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਮਰਨ ਵਰਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਚਰਨਜੀਤ ਜੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਸਲਾ ਕੀ ਹੈ ਔਰ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਐਡੀ ਐਡੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹੀ ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦੇਤੀਆਂ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ? ਸਾਡਾ ਮਸਲਾ ਤਾਜ ਸਾਧਰ ਵਾਲੀ ਨੌਕਰੀ ਹੈ ਜੀ। ਸਾਡੇ ਮਾਪੇ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਸੀਗੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰੰਟ ਲੱਗ ਲੱਗ ਕੇ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਰਛਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਆਮ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਗਾ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। ਪਰ ਇਹ ਬਿਜਲੀ ਮਹਿਕਮਾ ਜਿਹੜਾ ਗਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮਤਰੇਈ ਮਾਲਾ ਵਤੀਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਗਾ। ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਹੱਕ, ਤਰਸਧਾਰ ਵਾਲੀ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਹੱਕ ਜਿਹੜਾ ਬਣਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਨੱਪੀ ਬੈਠਾ ਗਾ। ਇਹ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਮੁੱਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, 2002 ਤੋਂ ਅਸੀਂ 19 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਮਜਬੂਰਨ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅਧਿਕਾਰ ਨਾ ਮਿਲਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮੋਰਚਾਬੰਦੀ ਕਰਨੀ ਪਈ। ਅਸੀਂ 17 ਸਪਟੈਂਬਰ ਦੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ 11 ਸਾਥੀ 7ਵੀਂ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿੰਦੇ ਕੁੰਡੇ ਲਾ ਕੇ ਅੜੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਨਿਯੁਕਤੀ ਪੱਤਰਾਂ ਦੀ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਫੋਟੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਾਲ ਹੀ ਕੋਠੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਇੱਥੋਂ 200 ਮੀਟਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਸੀ। ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਮਰਨ ਵਰਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ, 5 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਰਨ ਵਰਤ 'ਤੇ ਬੈਠਿਆਂ ਨੂੰ, ਜੂਸ ਪਿਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਰਨ ਵਰਤ ਖਿਲਾ ਕੇ ਔਰ ਵਾਅਦਾ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕੈਬਨਿਟ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੁੱਦਾ ਚੁਕਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਲ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਈ ਕੈਬਨਿਟ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਟੱਪੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਲਗਭਗ ਵਿੱਚ ਜੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਆ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਵਾਅਦੇ ਦੇ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਦੀ ਉਡੀਕ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਅੱਕ ਕੇ ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਗੇਟ ਔਰ PSTCL ਦੋਨੇ ਗੇਟ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਦੋਨੇ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪਿਛਲੇ 15 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਕੰਮ ਬੰਦ ਆ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਆ, ਛੱਡ ਆਉਣਾ। ਔਰ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ ਭੀਮ ਸਿੰਘ ਬਠਿੰਡਾ ਜੀ ਤੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ 11 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਮਰਨ ਵਰਤ 'ਤੇ ਬੈਠਿਆਂ ਨੂੰ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਤਿਆਗ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ, ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੰਗ ਆ, ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਤਰਸਦਾਲੀ ਮੰਗ ਆ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਮ ਆਵੇ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਸਾਡਾ ਧਰਨਾ ਬੰਦ ਕਰਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਨੌਕਰੀ 'ਚ ਲਾਵੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੂੰਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੀਤੀ ਅਤੇ ਡੀਹਾਈਡਰੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਮਨੁੱਖੀ ਸਰੀਰ ਆ, ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰੀ ਅਫਸਰ ਨੇ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ ਆ ਜਾਂ PSPCL ਦੇ ਕਿਸੇ ਅਫਸਰ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ ਆ ਵੀ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮਰਨ ਵਰਤ 'ਤੇ ਬੈਠਾ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਸੀ। ਆ 1 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮਦਨ ਲਾਲ ਜਲਾਲਪੁਰ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰਬੰਧਕੀ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਗਾ ਪੁਰਾਣੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹਟਾਉਂਦੇ ਹੋਏ। ਸਾਡੀ ਤਾਲਾਬੰਦੀ ਸੀਗੀ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸੁਹਿਰਦ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋਏ, ਸਦਾਚਾਰਤਾ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਗੇਟ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੜਚਨ ਨਹੀਂ ਬਣੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਚੇਅਰ ਸੈਰਮਨੀ ਪੂਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮਿਲੇ, ਇੱਥੇ ਪੰਡਾਲ 'ਚ ਆਏ, ਉੱਪਰ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲੇ, ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਵੀ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਖਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੇਸਾਂ ਬਾਰੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨੌਲੇਜ ਲਈ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਆ ਵੀ ਜੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਜਲਦੀ ਬਣੂਗਾ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਐਵੇਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਮਰਨ ਵਰਤ ਖੁਲਵਾਉਣ ਜਾਂ ਮਰਨ ਵਰਤ ਦਾ ਕੋਈ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲੈਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨਿਕ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਰੂਪ 'ਚ ਮੇਰੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਝ ਮੈਂਬਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਟੈਕਨੀਕਲ ਵੀ ਆਪਣੀ ਹਿੱਚ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਮਿਲ ਗਈਆਂ, ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੀ ਕਾਗਜ਼ ਪੱਤਰ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਸਾਰੀ ਪੂਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਤੁਸੀਂ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਟੈਕਨੀਕਲ ਹਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ? ਦੇਖੋ ਸਰ, 2002 ਦੀ ਪਾਲਿਸੀ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰੀ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ
नौकरी दी जाऊगी जे मुलाजम की अचनचे डैथ होंगी ड्यूरिंग जॉब। और वो चल भी रही है, कोई महकमा चक के देख लो हरेक महकमे मिलती है। पर बिजली बोर्ड ने जिहड़ा कि पंजाब सरकार का अदारा सी, इन्हें अपनी एक पॉलिसी तैयार की नवंबर 4 च, जिहदे अधीन इन्होंने नौकरी देनी बंद करती और एक सलेशियम की रकम 3 लाख की वो दे के इन्होंने सारे केस फार करते। चलो ठीक है भी किसी को मंजूर हो किसी नहीं, पर जिहड़े असीं इत्थे बैठे हैं 700-800 की गिनती सानू मंजूर नहीं, वह सलेशियम रकम असी वापस करने तैयार हाँ। अपनी नौकरी असी लैना चाहते हैं, आपके पिता जी वांगू असी भी सरकारी मुलाजम बन के सरकार की सेवा करके आपका ईमानदार ढिड पालना चाहते हैं। पर इतने जख्मों से नून छिड़किया गया जो 2010 अप्रैल 2010 के इन्होंने वो पॉलिसी बंद करते हुए नवी पॉलिसी खोलती और नवें जो नवे डैथ केस उन्होंने नौकरी देनी शुरू करती। टोटल किन्ने जिहड़े तुसीं जिहड़ा बंदे ने जिहड़े इस जिहड़ी आ आस च ने भी सानूं नौकरी मिलूगी, टोटल पंजाब च कुल किन्ने क जिहड़े हैगे ने इह परसन हैगे ने? देखो 2002 तो लैके 2010 तक और थोड़े जिहे उस तों बाद भी केस ने और पेंडिंग केस जिहड़े पुराने पेंडिंग केस सीगे जिहड़े नौकरी लई एलीजिबल सीगे वो भी इन्हां ने इहदे पॉलिसी च पा दित्ते। सरकारी अंकड़ा जिहड़ा गा 6100 बोलदा गा, पर साडे मुताबक असीं जिहड़े बैठे हाँ इत्थे ये 500-600 की गिनती है जिहड़े नौकरी लई इत्थे बैठे ने, मोर्चाबंदी करके घर छड के बैठे ने, सड़कां ते बैठे ने। साडी तां कम से कम सरकार जरूर सुनवाई करे, जिन्हां नूं नहीं चाहीदी उन्हां नूं नहीं चाहीदी, पर सानूं नौकरी दी बहुत लोड़ है। जिहड़ी सरकार हर रोज़ बड़े बड़े अखबारों इश्तहार देंदी आ भी असी कई हज़ार नौकरियां जिहड़ियां वंडतियां ने, पर जे असीं मरिंडे की गल करदे आं, पटियाले की गल करदे आं, संगरूर की गल करदे आं जां समुचे पंजाब की गल करदे आं, धरने ही धरने देख रहे हैं। पटियाले दे विचों सीएम भी बदल गए पर धरने 5-7 चल ही रहे हैं, तो ये सरकार के ये दावियां बारे की गल कहोगे तुसीं? देखो सर, जदों असीं बैठे सी 17 सितंबर नूं अपने सीएम कैप्टन साहब सीगे पंजाब दे सीएम, 18-19 नूं रिजाइन कर गए, नवें सीएम आए, नवीं उम्मीदां जागियां, आसां जागियां और उन्होंने आउंदे ही जिवें कह दिए छप्पर फाड़ के वादे कीते और अनाउंसमेंट्स कीतियां। सानू भी लग्या भी बहुत वधिया इंसान ने, करनगे पूरा, पर सानू की हो गया, सानू क्यों भुल गया, असीं इह गल कहने आ। उदों दे असीं बैठे हाँ, 2 महीने हो गए उन्होंने बिजली बोर्ड का चार्ज लाए, बिजली मंत्री खुद चरणजीत सिंह चन्नी जी ने, उन्हों का एक बार भी मुख बिजली बोर्ड वाली नहीं होया, रातों राह च खड़ खड़ के उन्होंने धरनाकारियों ने मिल मिल के उन्होंने मसले हल किए ने, टेंकिया से जा जाके मसले हल किए ने। पर साड़ी जायज़ मंग आ, असी मरे हुए मुलाजमान के बच्चे हैं, वो मुलाजम मरे से बिजली बोर्ड की सेवा करते हुए अपनी नौकरी ड्यूटी निभाते हुए साडा हक बनता सी तरसदार नौकरी का, वह देना चाहिए। हालांकि इन्होंने पिछले साल जो कैप्टन सीएम सीगे जिहड़ी सरकारी नौकरी देने की पॉलिसी है वो अमेंडमेंट करते हुए किसानों के जिहड़े शहीद किसान ने उन्होंने पुत्रां नौकरी दी है, जौड़ा फाटक जिथे दशहरे वाले दिन मरे सीगे उन्होंने नौकरी दी है, जाली शराब पी के मरे वाले नौकरी दी है, फिर होर भी इन्होंने चेंज करके MLA जिहड़े ने उन्होंने भी तरसदार से नौकरी दी है। पर साडा जिहड़ा जायज़ मंग आ और बिल्कुल जिहड़े असी सही हकदार आ, सानू क्यों भुले बैठे ने, ते गल कहने चन्नी साहब तुहाडा महकमा साडे कोल आओ, सुनवाई करो, जिहड़े आए आ उन्होंने भी असीं धन्नवाद करते हैं। सिद्धू साहब जलालपुर साहब उन्होंने भी बार बार चेता कराने भी साडा वादा जिहड़ा करिया वो पूरा करो, सानू नौकरी दात बख्शो। तो जिहड़े अज तुसीं देख रहे हो इत्थे वड्डी रैली भी है, जो तुसीं गलबात की एक लंबा समा हो गया जी, अकाली सरकार भी चलेगी और कांग्रेस सरकार भी आ गई, तो अज ना करदियां भी तकरीबन 20-25 हज़ार का जिहड़ा इकट्ठ है वो अकाली सरकार वालों इत्थे सुखबीर बादल जी वालों किया जा रहा है, तो की तुहानूं लगता ना भी लोग जिहड़े आ इमोशनलैस हो गए, भावनावां मर गईयां ने? हुण मैं सड़क ते भी जांदा होया देख रहा भी कई नौजवान झंडियां ला ला के तुरे फिरदे आ, जिन्हां नूं इह नहीं पता भी सानूं कल नूं नौकरी मिलनी नहीं, कि पोलीटिकल पार्टियां इन्नियां हावी हो गईयां भी इह एक सड़क ते बैठे जिहड़े मरण वर ते बैठे नौजवानां नूं दिखदे नहीं, पर पोलीटिकल पार्टियां जाण लई लोकां कोल समां है। एक नारा हुंदा जी, भगत सिंह तेरी सोच ते पहरा देवांगे ठोक के, जे आपां उह सोच दा 5% 10% भी अपना लईए ना तो आपू अपने बारे हकों बारे पता लगता गा। हाँ जाओ राजनीतिक पार्टियां दे विच जाना पैंदा गा, उन्हां दी गल सुननी पैंदी है, फिर आपां नूं अपना माइंड सैटअप करना पैंदा भी किधर पासे जाइए, किहड़ा झूठा बोल रहा गा, किहड़ा सच बोल रहा गा, वो अलग मैटर है। पर इस टाइम जिहड़ा अपने हकों प्रति जरूर जागत रहो, एक कल्ली कणक चौल जां अपने ये बिल माफ़ करन ते ना रह जाओ, जिहड़ी बुनियादी हक सहूलतां ने, सिक्ख्या दीआं सेहत सहूलतां ने, सिक्ख्या सहूलतां ने, अपनी नौकरी दा हक आ, इहदे वल जरूर सोच के इन्हां पार्टियां वल जाओ और सवाल करो, इन्हां नूं सवाल करो। इत्थे पिछे साडे कोले पुराने अपने खजाना मंत्री ढीं साहब आए सीगे, असीं पंडाल 'च बिठा के उन्हां नूं सवाल करिया सीगा, असीं उन्हां दी रैली 'च नहीं गए, इत्थे बिठा के, और पुराने साडे आए सी प्रबंधकी डायरैक्टर गुरबचन सिंह बची जी, उन्हां नूं सवाल करे सी भी सानूं क्यों भुल गए,
जो 2010 के अकाली सरकार से नौकरियां देन लगे सी उदो सानू तुसी क्यों भुल गए? वह कोई ठोस गल दस देने भी की कारण होया जी? तो देखो जो बंदा पावर च हुंदा उदो सब कुछ हुंदा, जो पावर तो बाद हाँ उन्होंने कुछ गल्लां कीतियां भी कैबिनेट च मुद्दा जाऊगा ये जाऊ, असीं उही गल कही भी तुहाडी भी तां कैबिनेट चलदी सी, तुसीं उत्थे क्यों नहीं मुद्दा लै गए? संसद विच लोकसभा विधानसभा च क्यों नहीं तुसीं मुद्दा लै गए? क्यों नहीं साढ़े कुछ केस ने जिन्हां नूं तुसीं सॉल्ट आउट किया? उस टाइम जिहड़ी कोई कमजोरी सी उह तुहाडी सी साडी नहीं सी, असीं उन्हां नूं चेता कराया, फिर असीं पुछिया भी, और उन्होंने ये भी गल कही भी संसद विच विधानसभा च थोड़ा मुद्दा चक्कांगे और पहल दे, पर हुण तां पता ही है जी इस तों बाद कोई विधानसभा नहीं सैशन नहीं, लास्ट चोण जाब्ते ते पहुंची हुई है सरकार ये, तो पर असीं हुण मौजूदा सरकार ते जोर ला रहे हैं, उन्होंने मेहनत कढ रहे हैं उन्हां दी और उन्होंने याद करा रहे हैं भी साडा जिहड़ा का तुसीं हल करो, असीं हकदार हां। तो ये गल हुई है प्रधान साहब दे नाल, ओह चेहरे बैठे ने इत्थे जिन्हां दी अखां दे विच एक गुस्सा भी है, तो अखां दे विच एक शिकवा भी है, तो आस दी किरण भी है। ये नौजवान बैठा इधर, मैं चाहूँगा भी थोड़ा जहा इन्हों दिखाओ, उत्ते बरसात शुरू हो गई है तो ठंड का महीना, तो इस नौजवान ने पानी तक नहीं पीता, तो अज इस शहर के मोटरसाइकलों के उत्ते चार चार तीन तीन नौजवान बैठ के पोलीटल पार्टियां झंडियां ला के सड़कों पर तुरे फिरते हैं, और वह भी जिन्हों असी कहने भी कानून के खिलाफ चल के, नाल 100 मीटर के उत्ते मेन चौंक है जिथे जीपां के उत्ते झंडे लगे हुए ने, मोटरसाइकिल के चार चार नौजवान बैठे ने, तो एक नौजवान जिंदगी तो मौत की लड़ाई लड़ रहा है, पिछे परिवार बैठे ने जिन्हें अखां दे विच इक आस है भी सानू नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, इन्हों भी डर है भी एक महीने 15 दिनों 3 हफ्तों जो चोण जाबता लग जाना या सारा रेड़का बच्चे चले जाना, कोई भी मसला होवे सरकार नू हल करना चाहिए, पंजाब के बछिंदे ने भारत के बछिंदे ने, की हल है? समझौता हो सकता? कोई हल निकल सकता? आखिरकार इन्हों सड़कों तो उठा पवेगा, ये साढ़े पंजाब के नौजवान ने, साढ़े पंजाब के परिवार ने, तो साढ़े नाल जुड़े हुए ने, कि सिर्फ असी रैलियां करन जोगे रह गए हैं, कि असी सिर्फ ये सोचन जोगे रह गए हैं भी किस तरह लोगों वड्डे वड्डे लारे दे के अगलिया इलैक्शन जितनियां ने, कदे असी रोटी दाल की गल करते हैं, कदे 1000 रुपया लेडीज़ नूं देण की गल करते हैं, मेरा अपना ख्याल है अनुमान है भी जिन्नियां होर्डिंगां ते बोर्ड पंजाब दे विच मुख्यमंत्री साहब बदलन तो बाद लगते हैं, चाहे वह कोई भी मुख्यमंत्री होवे, उन्हें नाल असी घट्टो घट 50,000 नौकरी दे के उन्होंने 2 साल की तनखा दे सकते हैं, सो सोचना पेगा सारियां नू, हमदर्दी करनी चाहिए उन्होंने लोगों के नाल जो सड़कों पर बैठे ने। सरकार नू जी यही मैसेज देना चाहना भी इन्हों का हल होवे, काफ़ी लंबा समा हो गया सानू, 19 साल थोड़े नहीं होंगे, और साडियां मंगां नू लैके असी अज बैठे हाँ, ये मरण वरत 11वां दिन हो गया, प्रशासन वालों कोई सुख नहीं लिती गई हले तक, और चाहिदा है लारियां नाल काम करके दिखाण, लारे बहुत हो गए हैं हुण 0 पॉइंट दे काम करके दिखाण जी, 0 लैवल ते इन्नी की आस है, और एक चेतावनी भी है भी अगर इतों जावांगे तो नौकरी